बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि जो शलजम हम लोग खाते हैं वो जब उगते हैं तो कैसे होते हैं। वो ज़मीन के नीचे होते हैं, ज़मीन के ऊपर होते हैं, किस टाइप के होते हैं। शलजम मीन जिसको हम उर्फिया में गोंगलू बोलते हैं, तो हम आपको दिखाते हैं। ये देखें जी, ये शलजम इस ज़मीन, तो इसकी जड़ें नीचे होती हैं, इसका पौधा ऊपर होता है। ये येलो कलर के दो कलर के होते हैं, एक गुलाबी कलर के होते हैं, एक ये पीले टाइप के होते हैं। हमारे ये पास हैं ये वो पीले कलर के हैं, ये छोटे छोटे लगे हुए। इसके साथ जो आपको नज़र आ रहा है उसको हम बोलते हैं सरसों। इसमें भी मुख्तलिफ वैरायटियाँ होती हैं, देसी सरसों, गुलाबी सरसों, गोभी सरसों, सॉरी। तो ये गोभी सरसों होती है, इसका साग इतना अच्छा नहीं बनता। तो इससे बेसिकली साग बनता है, ये कि पंजाब की मशहूर और मरूफ सौगात है। साग सरसों से बनता है, लेकिन उसके लिए देसी सरसों ज़्यादा मौजूद समझी जाती है, बजाय इसके कि गोभी सरसों को यूज़ किया जाए। तो ये सारी है गोभी सरसों है। इसके साथ ये इसको बोलते हैं बरसन। अभी मैं कुछ मूलियाँ लेने लगा हूँ, तो ये देखें, ये मूली कितनी बड़ी। ऐसे कुछ मूली ऊपर होती है ज़मीन से, कुछ नीचे होती है। तो मैं कुछ मूलियाँ लेने लगा हूँ ताकि हम सुबह को परोठे बनाकर खाएंगे इंशाल्लाह। तो जो बड़ी बड़ी मूलियाँ वो मैं निकालने लगा हूँ ज़मीन से। ये देखें, एक ये वाली नहीं ले लेते, और कोई बड़ी मूली देख लेते हैं। ये जी एक और मूली मिल गई बड़ी, इसको हम खेड़ लेते हैं। ये देखिए जी, इसी तरह दो तीन ले लेते हैं ताकि पराठे अच्छे से बन जाएं। एक ये ले लेते हैं, ये अभी छोटी है, चलो गुजारा हो जाएगा, कोई नहीं। जी 4-5 मूलियाँ मैंने ले ली हैं। इंशाल्लाह अब घर जाके इसको अच्छी तरह धोकर सुबह हम खूब पराठे बनाकर खाएंगे। इसका आती ये हमने 2-4 दरख्त के लगाए हुए हैं। ये अमरूद का है पौधा, साथ में वो गुलाब का पौधा है, इस तरह इधर अमरूद का पौधा है। तो ये चीज़ें हमने काश्त की हुई हैं। अब हमारे चैनल का बेसिक मकसद ये है कि आपको विलेज लाइफ के बारे में इन्फॉर्म किया जाए कि किसान कैसे ज़िंदगी बसर करते हैं, विलेज में रहने वाले लोग कैसे ज़िंदगी बसर करते हैं, आप तक पहुंचने वाली फसलें कैसे तैयार होती हैं। इसलिए हमारे चैनल को लाज़िम सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको मज़ीद से मज़ीद वीडियो मिलती रहे।